अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है सबका? ठीक है जी। आज ये कुछ बर्ड्स सेल के लिए लगाए हुए हैं। ठीक है, ये 3 पेयर बजीज़ के हैं, ब्रीडर हैं। एक इसमें एक्स्ट्रा नार है। ठीक है, ये देखें। और ये जो है लाव बर्ड है, ब्लैक फेस इसका मेल है, दूसरा इसकी फ़ीमेल है। ठीक है, एक ये पेयर है। ठीक है, और एक ये पेयर है, और एक मेल सिंगल है इसमें। और ये केज के साथ है, सॉलिड केज है। केज की हाइट जो है 6 फीट लंबा है, 3 फीट इसकी चौड़ाई है, 3 फीट इसकी ऊंचाई है एक पोर्शन की। ठीक है, और इसकी जो लंबाई है 5 फीट है, ऊंचाई इसकी 6 फीट है। नीचे इसके टायर लगे हुए हैं अच्छे वाले, ये देखें। ठीक है, और इसके नीचे ये चादर लगी हुई है, ट्रे निकाल के आप सफाई वगैरह कर सकते हैं। एंगल का बना हुआ है और अच्छे वाली मोटी जाली लगी हुई है। 4 मन तक इस केज का सिर्फ वज़न है, काफ़ी वज़नी है ये केज। ऊपर अच्छी चादर लगी हुई है। ठीक है, मोटे वाली वज़नी चादर लगी हुई है। तो ये जो ऑस्ट्रेलियन है इन्होंने ब्रीड भी की है।